हेलो गाइस, वेलकम टू टेक्नो फॉर यू। सो छोटे भाई का तो रिव्यू मैं कर चुका हूँ बोट स्टोन ग्रेनेड का, एंड अभी रिव्यू करने का टाइम है बोट स्टोन ग्रेनेड एक्सेल स्पीकर का। पहले बता दूं कि ये एक स्टीरियो स्पीकर है जिसमें 5+5 वॉट करके दो स्पीकर है और टोटल 10 वॉट का स्पीकर दिया गया है इसमें। तो इसका फुल बॉडी है प्लास्टिक से बना हुआ है, लेकिन आपको लगेगा कि ये मेटल है क्योंकि इसके प्लास्टिक का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। टॉप पे आपको मिलेंगे एक हैंगिंग रोप, इसके बॉडी पे दिए गए हैं बैलिस्टिक नायलॉन कोटिंग, एंड काफ़ी बड़े साइज का इसका फंक्शन कीज है साइड पे, जहाँ पे है वॉल्यूम रॉकर, म्यूजिक चेंजिंग बटन, पावर बटन। नीचे एक स्लॉट कवर दिए गए हैं जिसको खोलने के बाद आपको मिल जाएंगे एक SD कार्ड स्लॉट, एक ऑक्स पोर्ट एंड एक चार्जिंग पोर्ट। साथ में है इसके LED इंडिकेटर एंड माइक्रोफोन। आप जब ये स्पीकर को पानी में यूज करेंगे तभी आपको ये स्लॉट बंद रखना पड़ेगा, वरना स्पीकर के स्लॉट्स में पानी चला जाएगा। एंड IPX6 सर्टिफाइड स्पीकर है ये, जैसा बोट स्टोन ग्रेनेड है वैसा ही है, शॉक प्रूफ एंड वाटर प्रूफ। टोटली नहीं कहूंगा क्योंकि IPX7 और 8 अगर होता तो मैं कहता कि टोटल वाटर प्रूफ है। इसमें है ब्लूटूथ वर्जन 4.2 एंड आप अप टू 10 to 15 मीटर्स के रेंज से आप इस स्पीकर को ऑपरेट कर पाएंगे ब्लूटूथ के जरिए। इसमें दिए गए हैं 2000 mAh बैटरी, जो एक ह्यूज बैटरी है एक स्पीकर के हिसाब से। सो बैटरी के मामले में ये स्पीकर बहुत ही अच्छे है। आप 2 to 3 आवर्स इस स्पीकर को चार्ज कीजिए एंड आप इसको यूज कीजिए अप टू 7 आवर्स। हैंड्स फ्री कॉलिंग की बात करेंगे तो हैंड्स फ्री कॉलिंग इस स्पीकर में बहुत ही अच्छी तरीके से सपोर्ट करते हैं। इसका माइक्रोफोन बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है, जहाँ पे ज्यादातर स्पीकर यूज करने के समय आपको नजदीक से बात करना पड़ता है जब ये आप कॉल कर रहे होते हैं। तो ये स्पीकर कॉल्स के मामले में बहुत ही स्मार्ट है। ब्लूटूथ वर्जन 4.2 दिए गए हैं, सो इसलिए आपके डिवाइस के साथ ये बहुत ही फास्ट कनेक्ट हो जाएगा एंड आप इजीली म्यूजिक प्ले कर सकते हैं। 3 दिन यूज करने के बाद ये रिव्यू कर रहा हूँ। 3 दिन में कोई भी ब्लूटूथ डिस्कनेक्शन का प्रॉब्लम मुझे नहीं आया है। वाटर में ये स्पीकर मैंने यूज किया है तो वहाँ पे भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। सो जिसका वीडियो मैं बाद में पोस्ट करूंगा, सो आप बेफिक्र होके आप इसको थोड़ा बहुत पानी में यूज कर सकते हैं। इस स्पीकर में जो साउंड फीचर दिए गए हैं वहाँ पे कहा गया है कि बूम्बास्टिक बीट्स फीचर है इस स्पीकर में। सो ये स्टीरियो स्पीकर काफ़ी लाउड है, इसमें बेस बहुत ही अच्छी तरीके से आप पाएंगे। इसको लेकर मैंने एक कंपेयर वीडियो बनाया है बोट स्टोन 650 के साथ, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें अगर आप चाहते हैं कि आप स्पीकर के बारे में, स्पीकर के साउंड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं। तो इसके अलावा भी मैं यहाँ पे एक साउंड टेस्ट आपको सुना देता हूँ जिससे आपको पता चले कि स्पीकर का साउंड एक्चुअली कैसा है। Maximum volume. साउंड टेस्ट के बाद आपको थोड़ा बहुत पता चल गया होगा। ये स्पीकर मुझे इतना पसंद आया है कि मैं इसको पर्सनली यूज़ करना चाहता हूँ। आप अगर सोच रहे हैं कि आप 2000 या फिर 2500 के अंदर एक अच्छा स्पीकर खरीदेंगे तो आप इस स्पीकर को खरीद सकते हैं, क्योंकि इसका बिल्ड क्वालिटी से लेकर इसका ओवरऑल साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। आप अगर इस स्पीकर को खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वो लिंक यूज़ करके आप इस स्पीकर को खरीद सकते हैं एंड इस चैनल को हेल्प भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो पे। टिल देन, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। Minimum volume.